नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे सीतोपलादी चूर्ण के बारे में। इस चूर्ण का यूज सर्दी, खांसी, जुखाम में किया जाता है। अगर आपके गले में खराश है, दर्द है, सूजन है या गले में कफ जमा हुआ है तो आप इस चूर्ण का यूज कर सकते हो। यह एक आयुर्वेदिक चूर्ण है और इसके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। आप इसका प्रयोग कर सकते हो। आपको थोड़ा सा चूर्ण लेना है और शहद में अच्छे से मिला लेना है और आप सुबह शाम इसका एक एक चम्मच सेवन कर सकते हो। आपको एक दिन में ही खांसी और सर्दी जुखाम से राहत मिल जाएगा। थैंक यू।